से जाती है स्वर्ग की सीढ़ी। रातों को गुजरो तुम डांडों से, डर लगता भूत न मांग ले बीड़ी। यहाँ झरने और नदियां किनारों की आवाज, ठंडी हवाएं चले पहाड़ों के पास। शहर की टेंशन का यही जवाब, यहीं रहना चाहता बस इतना सा ख्वाब। ऊंचे पहाड़ ऊंचे हैं पेड़, ढलानों में यहाँ बकरियां और भेड़, घास की चादर और